दोस्तों तो स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे YouTube चैनल पे। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए सबसे पहले, ताकि आपको हमारी अगली वीडियो की जानकारी और अपनी सेहत के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। अब आज की वीडियो के बारे में मैं आपको बता दूं घरेलू नुस्खे, काली खांसी के उपाय। काली खांसी को ठीक करने के का रामबाण इलाज है नींबू और शहद का रस, दोनों को मिलाओ। इसके लिए एक गिलास पानी में 2 चम्मच ताज़ा नींबू का रस और थोड़ा सा कच्चा शहद मिलाइए। रोज़ इसका 3-4 बार सेवन करें, 3-4 बार। या आधे कटे नींबू और नमक को काली मिर्च में मिलाकर चूसें। आपको 100% आराम मिलेगा। धन्यवाद।